नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं कुछ आश्चर्यचकित करने वाली वस्तु स्थितियों के बारे में। तो इन्हें जानने के लिए आप हमारे वीडियो में अंत तक बने रहिए। क्या आपको पता है कि दुनिया का कौन सा शहर है जो हर वर्ष ज़मीन में धंसता चला जा रहा है? क्या आपने कभी सुना है कि सबसे ज़्यादा हत्याएं और बलात्कार कौन लोग करते हैं? क्या आपने कभी सोचा है कि आने वाली खांसी की रफ्तार कितनी होती है? ऐसे ही आश्चर्यजनक सवालों के जवाब पाने के लिए आप हमारे वीडियो में अंत तक बने रहिए। शायद आप लोग यही सोचते होंगे कि हमारे शरीर की ज़्यादातर ऊर्जा चलने दौड़ने में प्रयोग होती है, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होता है। यह आप गलत सोचते हैं। हमारे शरीर की 100% ऊर्जा में से लगभग 20% ऊर्जा का हिस्सा मस्तिष्क को सोचने में लगता है। ऊर्जा की यह राशि एक लाइट बल्ब को जलाने के लिए पर्याप्त है। आप लोगों में से अधिकतर लोग शायद मकड़ी से नहीं डरते होंगे या उन्हें इतना खतरनाक नहीं मानते होंगे, लेकिन सच्चाई यही है कि ऐसा वास्तविक आधार पर नहीं है। जैसे सबसे जहरीली मकड़ियों में से एक काली विधवा मकड़ी है। इसका जहर एक रैटल स्नेक से भी अधिक जहरीला होता है। इस मकड़ी के काटने पर आपकी मृत्यु 30 मिनट के अंदर हो सकती है, अगर आपका इलाज समय पर नहीं हुआ तो। आप लोग शायद 8 से 9 साल की उम्र में कंचे खेलते होंगे या फिर पतंग उड़ाते होंगे। क्या आपने सुना है कि दुनिया के सबसे छोटे माँ बाप 8 से 9 साल के थे, जो कि 1910 में चीन में रहा करते थे। आज पूरे विश्व में हत्याएं और बलात्कार एक बहुत ही बड़ी चिंता का विषय रहा है। इनकी संख्या हर साल बढ़ती जा रही है। आप यह सुनकर हैरान हो जाएंगे कि 98% सभी हत्याएं और बलात्कार एक करीबी परिवार के सदस्य या दोस्त करते हैं। क्या आप यह भी जानते हैं 98% जापान के लोग दफनाने की बजाय जलाए जाते हैं। आप लोग शराबियों के बारे में तो जानते ही होंगे कि वे लोग अपने मस्तिष्क पर नियंत्रण खोकर दूसरों को गालियां देते रहते हैं और उनका माथा चाट जाते हैं। पूरे विश्व की जनसंख्या लगभग 7.5 बिलियन है, जिसका 0.7% भाग एक समय पर नशे में रहता है। हमारे शरीर में ज़्यादातर अंग जन्म से लेकर 20 वर्ष तक ही वृद्धि करते हैं, लेकिन कुछ अंग जैसे नाक और कान जन्म से लेकर मृत्यु तक हमेशा हमेशा के लिए वृद्धि करते रहते हैं। जब आप लोग कोई अनावश्यक भोजन ग्रहण कर लेते हैं तो आपको अक्सर उल्टी हो जाती है, लेकिन पृथ्वी पर 2 जानवर ऐसे हैं जो अपने जीवन में कभी उल्टी नहीं करते हैं। वो जानवर घोड़ा और चूहा हैं। आप लोगों में से कुछ लोग मुख्य रूप से दाएं हाथ से कार्य करते होंगे और कुछ लोग बाएं हाथ से कार्य करते होंगे। दुनिया में दाएं हाथ वालों की जनसंख्या लगभग 89% है और बाएं हाथ वालों की जनसंख्या लगभग 11% है। आगे आने वाले शब्द आपको हैरान कर देंगे। दाएं हाथ वाले लोग बाएं हाथ वाले लोगों की तुलना में औसतन 9 वर्ष अधिक जीवित रहते हैं। ये तो आपने सुना ही होगा कि जंगल का राजा शेर होता है, लेकिन शेर दूसरे मामलों में भी राजा होता है। तो उन मामलों के बारे में सुनिए। जब शेर दहाड़ता है तो उसकी दहाड़ लगभग 5 मील तक सुनाई दे सकती है। कुछ शेर दिन में 50 से भी ज़्यादा बार संबंध बनाते हैं। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जब आप खांसते हैं तो उसकी रफ्तार 50 मील प्रति घंटा या फिर 80 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। मैक्सिको दुनिया का एकमात्र ऐसा शहर है जो हर वर्ष 10 इंच जमीन में धंसता चला जा रहा है। मैक्सिको दुनिया में सबसे छोटे ज्वालामुखियों का घर भी माना जाता है। दोस्तों, यदि हमारी वीडियो में आपको कोई भी जानकारी
अच्छी लगी हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक एवं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य दबाएं।